वृंदावन के शांत गांव में जहां यमुना नदी धीरे धीरे बहती थी और मोर नृत्य करते थे, वहां मीरा नाम की एक युवा लड़की थी। गोधूली आकाश जैसी गहरी आंखें और आत्माओं को झकझोर देने वाली आवाज वाली मीरा शुद्ध भक्ति का प्रतीक थी। एक दिन जब वह नदी के किनारे गा रही थी, एक मंत्र मुग्ध कर देने वाली बांसुरी की धुन उसके कानों को छू गई। ध्वनि का पीछा करते हुए मीरा ने करण नाम के एक युवक को एक भव्य पुराने पेड़ के नीचे बांसुरी बजाते हुए पाया। उनकी आंखें मिलीं और उस एक पल में उन्हें एक ऐसा जुड़ाव महसूस हुआ जो जन्मों जन्मों से ऊपर चला गया। जहां मीरा के गीतों में अलगाव का दर्द और प्रेम की गहराई गूंजती थी, वहीं करण की बांसुरी आशा और मिलन की धुनों के साथ प्रतिक्रिया करती थी। आसपास के गांवों के लोग हर शाम उनकी संगीतमय बातचीत देखने के लिए इकट्ठा होते थे, जो एक साथ रहने की इच्छा रखने वाली दो आत्माओं के बीच नृत्य जैसा महसूस होता था। हालांकि वृंदावन में जीवन केवल संगीत और प्रेम तक ही सीमित नहीं था। गांव का मुखिया, जो मीरा की सुंदरता से मंत्रमुग्ध था, उसे अपने लिए चाहता था। उसने दोनों को अलग करने के लिए कई तरीके आजमाए, लेकिन हर बाधा के साथ उनका बंधन और मजबूत होता गया। एक भयानक रात में मुखिया ने करण को वृंदावन से निर्वासित करने का निर्णय लिया। दुखी लेकिन दृढ़ निश्चयी मीरा ने भी जाने का फैसला किया। जाने से पहले वे अपने पसंदीदा पेड़ के नीचे मिले। अपनी आंखों में आंसू के साथ उन्होंने एक दूसरे से वादा किया कि उनका प्यार उन्हें फिर से जोड़ेगा, चाहे कितनी भी दूरियां क्यों न हों। साल बीत गए। मीरा एक प्रसिद्ध गायिका बन गई। उनके प्रेम और चाहत के गीत दूर दूर तक पहुंचे। दूर देश में करण ने अपनी बांसुरी बजाना जारी रखा, इस उम्मीद में कि इसकी धुन किसी तरह मीरा तक पहुंच जाएगी। एक दिन जब मीरा एक विदेशी भूमि में एक नदी के किनारे गा रही थी, उसे एक परिचित बांसुरी की धुन सुनाई दी। आवाज का पीछा करते हुए उसने करण को एक पेड़ के नीचे खेलते हुए पाया। उनका पुनर्मिलन जादुई था। ऐसा लग रहा था जैसे ब्रह्मांड रुक गया है और यहाँ तक कि नदी भी उनके प्यार को देखने के लिए अपनी गति धीमी कर रही है। मीरा और करण की कहानी न केवल उनके प्यार के लिए, बल्कि उस पर उनके अटूट विश्वास के लिए प्रसिद्ध हो गई। लोगों ने कहा कि उनका प्यार राधा और कृष्ण की याद दिलाता है, शाश्वत, शुद्ध और भौतिक दुनिया की सीमाओं से परे।